नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक आज आपके सामने एक नया ट्यूटोरियल वीडियो फोल्ड से रिलेटेड मैं लेके आया हूं, जो कि क्यूएस का है या नुएंडो या कोई भी सा भी रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर हो उसमें यह वर्क करता है। कुछ इसी टाइप से आता है। तो हम लोग यह देखेंगे, कभी कभी मेरे साथ यह होता है, हमारे साथ, आपके साथ या किसी के साथ भी यह हुआ होगा कि हम लोग जब क्लिक मेट्रोनम जब चालू करते हैं, स्टार्ट करते हैं, तो वो प्ले नहीं होता है, मतलब क्लिक का साउंड नहीं आता है। तो इस समस्या को हम लोग सही करेंगे। चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और अपना क्यूबेस को ऑन करते हैं। क्यूबेस को मैंने खोल कर रखा है क्योंकि ऑन होने में थोड़ा टाइम लेता है, थोड़ा सा टाइम आप लोग का बच जाए। आप लोग वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा। कई बार ऐसा होता है कि वीडियो स्किप कर देते हैं, उसके बाद पता नहीं चलता है और कहते हैं कि हमको समझ में नहीं आया। तो आप लोग वीडियो स्किप नहीं कीजिएगा। तो आइए देखते हैं, एक नया ट्रैक हम लोग खोलते हैं। पहले राइट क्लिक, ऐड ऑडियो ट्रैक, मोनो ही रखेंगे। ऑन हो गया। अब हम लोग इसको प्ले करके देखेंगे। ठीक है, प्ले हो रहा है। मैंने सी दबाया है, जो कि क्लिक का यहाँ आप यहाँ से भी सिंबल देख सकते हैं। यहाँ जो ऑफ है अभी क्लिक, इसको ऑन किया, क्लिक का आवाज़ आना चाहिए था तो आ नहीं रहा है। तो इसको हम लोग देखेंगे। स्टॉप करते हैं, इसको यहाँ से पॉज करते हैं और ऊपर में बहुत सारा ऑप्शन है जिसमें एक डिवाइस है। डिवाइस में हम लोग जाएंगे। ठीक है, डिवाइस में जाने के बाद दोस्तों यहाँ देखिए F4 भी आप डायरेक्ट यहाँ से F4 भी दबा सकते हैं। शॉर्टकट की है F4। ठीक है, F4 नहीं दबाना है तो यहाँ हम लोग डिवाइस में जाएंगे। डिवाइस में यहाँ पे हम लोग देखेंगे VST कनेक्शंस लिखा हुआ है, जो इसको हम लोग क्लिक करेंगे और यहाँ ये इनपुट है, आउटपुट है और ग्रुप एफेक्ट्स है, स्टूडियो है, ये सब देख। तो इस सब में कुछ नहीं, सिर्फ हमको सुनाई नहीं दे रहा है, यानी कि आउटपुट नहीं जा रहा है, नहीं मिल रहा है इसको। तो हम लोग आउटपुट में जाएंगे। आउटपुट लिखा हुआ है यहाँ पर, देखिए यहाँ लिखा हुआ है स्टूडियो आउट यामाहा स्टेनबर्ग USB ASIO। ठीक है, और यहाँ पे लिखा हुआ क्लिक, देखिए। तो साउंड कार्ड के सामने क्लिक यहाँ पे नहीं है, यहाँ पर करना होता है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ क्लिक करना होता है। देखिए यहाँ क्लिक करने, अगर आपके पास आपके सिस्टम में ये क्लिक नहीं है तो यहाँ आप लेफ्ट क्लिक करके यहाँ पे आप क्लिक को ला सकते हैं। क्लिक जब आ जाएगा, क्लिक यहाँ होना चाहिए, ये आप समझ लीजिए। नहीं है तो क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ क्लिक आ जाएगा। उसके बाद सिंपली यहाँ से काट देंगे। काटने के बाद हम लोग देखेंगे कि क्लिक आया या नहीं आया। अभी हम फिलहाल यहाँ ऑफ करते हैं। अभी देखिए क्लिक नहीं है, लेकिन जैसे ही यहाँ हम ऑन करेंगे तो क्लिक आ जाएगा। देखिए ठीक है, क्लिक आ गया। यहाँ से बंद करते हैं, क्लिक बंद। फिर क्लिक ऑन करते हैं, क्लिक आ गया। शॉर्टकट की सी को दबाते हैं, क्लिक आ गया। की को बंद करते हैं, फिर आ गया, बंद, आ गया। हाँ, तो यह फॉल्ट कई लोगों के साथ यह होता है। तो अगर आपके साथ हो रहा है तो कृपया इसको सही कर लीजिए। ठीक है, तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट वीडियो मैं इसके बाद में डालने वाला हूँ, जिसमें आप लोगों को मैं यह बताऊंगा कि कोई भी ऑडियो जब हम रिकॉर्ड करते हैं तो ऑडियो रिकॉर्ड क्यों नहीं होता है। कई बार ऐसा होता है कि ग्राफ तो बनता है लेकिन ऑडियो रिकॉर्ड नहीं होता है। तो इसको हम लेकर आएंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।